दोस्तों इस वीडियो में जो देख रहे हैं ये हेड की सीट काट रही है और बहुत ही मुलायम हेड की सीट होती है इसका। और ये भाई साहब हमारे महान कारीगर बना रहे हैं। इसकी सीटें जो है बहुत मोटी चौड़ी हो गई है। ये पल्सर 180 का ये देख रहे हैं सीट कितनी भारी है। अब ये बना रहे हैं बहुत ही, ये सीट कटर है इनका। अब ये कटर से इनको काट रहे हैं। देखिए इनकी सेटिंग देखिए, कुकिंग देखिए, इनका बहुत ही अलग तरीका है काम करने का। ये देखिए बराबर सीट काट रहे हैं।